एनसीआर दिल्ली में भूकंप के झटके महसूस किए मैंने अभी-अभी, बिल्कुल महसूस करते हुए मुझे फ़ील हुआ कि रिकॉर्डिंग ही कर लेता हूँ, तभी मैंने ये रिकॉर्डिंग किया। अभी देखिएगा मॉनिटर कैसे हिल रहा है, ये देखिएगा रुक-रुक के झटके महसूस हुए हैं, ये देखिए मॉनिटर कैसे हिल रहा है। शायद आपको स्क्रीन में पता ना चले पर ध्यान से देखिएगा स्क्रीन हिल रही है, मैं पंखा भी रिकॉर्ड करना चाह रहा था जो हिल रहा था। पर पिछले 2-3 महीने में ये दूसरी-तीसरी बार भूकंप के झटके आ रहे हैं। एक तो पॉल्यूशन की मार है, ऊपर से भूकंप के झटके फ़ील हो रहे हैं। अगर आपने भी ये झटके फ़ील किए हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।